अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है जी? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जी आज का जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है शाखों, पिछली शाखों के जो होते हैं बैक वाली, उनके जो बुश होते हैं वो चेंज करने हैं हमने। वो कैसे चेंज करेंगे और वो क्यों चेंज किए जाते हैं, उनकी वजह क्या बनती है, वो मैं आपको बताता हूँ अभी। तो जी शॉक्स मैंने खोल लिए हैं। बाकी प्रोसीजर शॉक्स खोलने का वो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, ज़रूरी नहीं है इतना। बस मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ। शॉक्स का तो आपको पता है लगती कैसे हैं। ऊपर भी 14 का नट होता है, नीचे भी 14 का, यहाँ पर भी 14 का काबला लगता है और इस साइड पर भी वही है, 14 का काबला और नट नीचे एक ऊपर और इधर एक काबला। शॉक्स मैंने खोल लिए हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ। ये आ गई शॉक्स और ये पायदान और ड्रेस जो भी कह लें। और ये 4 नट हैं 14 के जो शॉक्स के हैं। ये 2 इस कैरियर के हैं, ये जुगाड़ के लिए। ये 2 काबले जो 14 के, ये भी इन्फोट्रेस के, ये आगे लगते हैं। और ये बुश 3-4 रबड़े और एक बुश जो है वो नहीं निकल रहा, लेकिन उसकी कंडीशन अच्छी है इसलिए उसको मैं उतारूंगा नहीं, फंसा हुआ है। तो अभी इन रबड़ों की आप हालत देख सकते हैं। एक ये दूसरा भी इधर से कट लगा हुआ है, ये भी ख़त्म है और ये वाला भी। बुश जो है वो ठीक है, बुश की कंडीशन ठीक है, लेकिन ये चारों जो है बुश की रबड़ें जो हैं शाफ्स की, ये ख़त्म है। तो अभी ये जब न्यू लेंगे तो बुश भी साथ में न्यू आएंगे, वो इंस्टॉल कर लेंगे। तो ये जो पुराने वाले हैं ये हम रख लेंगे, ज़रूरत आएंगे। रबड़ें तो हमारे किसी काम की नहीं है अभी। तो अगर ये देखे जैसे ये ख़त्म है तो ये अंदर की कंडीशन आप देख सकती हैं, ये क्या हालत हो गई है। क्लीन करेंगे तो फिर ख़त्म तो होंगे ना। जब अगर आपकी ये बुश या रबड़े इनमें से कुछ भी, इन दोनों में से अगर ख़त्म हो तो ये चीज़ होती है कि आपकी गाड़ी जो है बबलिंग करती है। एक तो रिम की वजह से करती है कि स्पोक्स ढीली हैं या टेढ़ी हैं, उस वजह से, और दूसरा इनकी वजह से भी। जब कभी भी खड्डा वगैरह कोई इस तरीके से जंप वगैरह आता है तो अगर ये ठीक हों तो जंप खड्डे पर को आवाज़ नहीं आती टक वगैरह की, इस तरह। और ये ख़त्म हो तो टक की आवाज़ आती है, ऐसे जैसे कुछ चीज़ नीचे से ऊपर को लग रही हो। तो इनका मेन मकसद ये होता है। और जब भी मतलब कि ये ख़त्म हो तो लॉन्ग रूट पर आपको बहुत मुश्किलात हो सकती हैं। ये जो शार्क्स हैं, आपको यही लगेगा कि शार्क्स ख़त्म हो गई हैं, सिर्फ स्प्रिंग जो है ये काम कर रहे हैं। आपकी गाड़ी ऐसे ऐसे डोलेगी, मतलब 2 सवारियाँ भी अगर बैठी हुई हैं तो फिर भी आपको यही महसूस होगा कि आपकी शार्क्स ख़त्म है। ये लगेंगे, ये गैप हो जाएगा। ये ऐसे बैंड होती है ना, सीधी सीधी बैंड होने की जगह ये ऐसे खुल जाएंगी, टेढ़ी हो जाएंगी। फिर अगर टेढ़ी होंगी तो फिर चलाने वाले को मसला आएगा। तो उमैर को मैंने अभी भेजा है, वो ये बुश ले आता है। तो फिर बुश ले कर आए, फिर उसके बाद न्यू बुश की कंडीशन और ओल्ड की कंपैरिजन करके मैं आपको बताता हूँ। फिर उसके बाद बुश लगा कर शार्क्स इंस्टॉल कर देंगे। तो जी उमैर 2 बुश लेकर आया है, 2 छोटे ले आया था, 2 बड़े, लेकिन हमें तो बड़े ही चाहिए तो वो वापस करने गया है। तो इनकी रबर्स की कंडीशन भी आप देख सकते हैं और इनकी कंडीशन देखें, ये देखें। तो अभी इनको लगाते हैं, लगा कर फिर मैं शॉक्स इंस्टॉल करके आपको बताता हूँ। अभी इनको इंस्टॉल कैसे करना है, सिंपल है। इसको थोड़ा सा ऑयल लगा कर इसके अंदर डाल देंगे
एक नीचे वाला। प्लग एंड प्ले काम है, कोई इतना बंदा के कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अच्छा, ये साइड से ही लगेगा। ये देखिए सिंपल सा है। ऊपर भी लगाते हैं, अभी ये हाथ से लगेगी या नहीं लगेगी वो भी चेक करते हैं। यही थी इसमें, ये वाली थी आई थिंक ऊपर बुश। जी इसको मैं लगा लूँ फिर आपसे मिलता हूँ। तो ये शॉक्स मैंने इंस्टॉल कर ली। बहुत ही तंग हुआ हूँ आज। ये एक 14 का नट है तो मैं साफ करके बताता हूँ। ये 14 का काबला फुटरेस हो गया टाइट, एक काबला ऊपर का और
ये ऊपर वाला हो गया, ये नीचे वाले काफला आगे वाला और नट पीछे वाला। अभी जो है टायर फ्रीली मूव कर रहा है ना। अभी आपको गैप नज़र आ रहा होगा ना, नीचे गैप है। पहले जो था बुश लगाने से पहले ये नीचे लगता था टायर ना। तो आज की वीडियो में इस चीज़ के बारे में आपको बताना लाजमी था कि बुश और शॉक्स का बहुत अलग है आपकी बाइक के सफ़र से, क्योंकि अगर आपकी शॉक्स सही से काम नहीं करेंगी तो आप रास्ते में बहुत तंग होंगे। रास्ते में क्या, आप छोटे सफ़र में भी बहुत तंग होंगे। तो लिहाजा अपनी बाइक की मेंटेनेंस करवा के रखें। और फारग वक्त है, इन दिनों लॉकडाउन चल रहा है तो घर पर हैं, क्वारंटाइन टाइम चल रहा है, तो कुछ ना कुछ काम तो करने चाहिए। तो और इसके अलावा अगर आपकी शॉक्स के जो बुश हैं वो ख़त्म है तो आपको बाइक चलाने में मज़ा नहीं आएगा। बाइक आगे से आप सीधे होंगे, पीछे से ये ऐसे ऐसे कर रही होगी तो मज़ा नहीं आता ना। बाइक जो है वो पीछे से झुकी झुकी लगेगी कि ये पीछे से बैठी हुई है, हालांकि कोई भी नहीं बैठा हुआ फिर भी लगेगा कि पीछे से बैठी हुई है, तो अच्छी नहीं लगती है। 125 जो है वो अच्छी नहीं लगती है ऐसे। तो आज की वीडियो है जी यहीं तक, मुझे दें इजाज़त। अगली वीडियो तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।